शुरू होने को हैं, मौसम बदल रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, दिसंबर शुरू हो रहा है और इस समय हमें सबसे ज़रूरी है अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने की। हमारे किचन में एक बहुत ही अहम मसाला होता है जिसे कि जो बहुत गुणकारी होता है, बहुत लाभकारी होता है। आपने सही पहचाना, हल्दी यानी कि टर्मरिक, जिसको आयुर्वेद में एंटीसेप्टिक भी कहा गया है। ये हमारी किसी भी तरीके का कोई रोग हो, एलर्जी हो, इन्फेक्शन हो हमारे अंदर, उन सभी को दूर करता है। और ऐसे ही है दूध। दूध भी हमारे शरीर के लिए बहुत लाभकारी होता है। इसे आयुर्वेद में एंटीबायोटिक कहा गया है, जो हमारे बोन्स यदि कमजोर होती हैं, कैल्शियम की कमी होती है, उसको दूर करता है। और यदि हल्दी और दूध इन दोनों को मिलाकर लिया जाए तो शरीर को बहुत ही लाभ मिलता है। और यदि हम हल्दी को जैसे यूज़ करते हैं, उसको नेचुरल हल्दी को यदि हम यूज़ करेंगे दूध में, तो वो बहुत ही टेस्टी और लाभकारी रहेगा। तो आइए हम बनाते हैं हल्दी वाला दूध। इवन वेस्टर्स ने भी इसे पसंद किया है। अब ये देखिए, ये मैंने ली है कच्ची हल्दी, जो आपको वेजिटेबल शॉप से आजकल के सीज़न में आराम से मिल जाएगी। यदि आपको ये ना मिले तो आप सूखी हल्दी भी ले सकते हैं और उसका पाउडर बनाएं, लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ ये कच्ची हल्दी। आइए इसको छील लेंगे। ये मैंने हल्दी ग्रेट कर ली है। देखिए, फ्रेश इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने का मज़ा ही कुछ और होता है। और ये मैंने 1.5 कप दूध लिया है 1 कप दूध तैयार करने के लिए। इसको हम डाल लेंगे फ्राई पैन में। हम डालेंगे ये ग्रेट की हुई हल्दी, आधा छोटा चम्मच ये इलायची। आप इसे ताज़ा कूट कर भी डाल सकते हैं, मैंने इसका पाउडर बना रखा है। ये दालचीनी है। दालचीनी देखिए, ये मैं अपने टेस्ट के लिए डालती हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और इसको हम 8 से 10 मिनट तक अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। हम डाल देंगे खजूर, जो अच्छी तरह इसके साथ बॉयल होगी। और साथ में डाल देंगे ये 4 से 5 पत्तियाँ केसर की। ये केसर जो है ये हम टेस्ट के लिए डाल रहे हैं, आप चाहें तो डाल सकते हैं। हल्दी खाने में लाभकारी है और नेचुरल एंटीसेप्टिक भी है। बचपन में जब चोट लगती थी तो सबसे पहले हल्दी ही लगाई जाती थी। अब देखिए, इसमें हमने काली मिर्च भी डालेंगे। काली मिर्च जो होती है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, आप चाहें। देखिए, फ्रेश हल्दी की खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है और कैसे ये उबल रहा है। फ्लेवर, हल्दी का अच्छी तरीके से टेस्ट, इसकी प्रॉपर्टीज़ सभी की सभी दूध के अंदर रिलीज हो जाएं। देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसको इतना हेल्दी बना रहे हैं तो हम इसमें चीनी नहीं डालेंगे। चीनी की जगह हम इसमें शक्कर डालेंगे। गुड़ शक्कर है ये। आप इसकी जगह शहद भी डाल सकते हैं, लेकिन यदि आप शहद डालेंगे तो दूध ठंडा होना चाहिए थोड़ा। गर्म दूध में कभी भी शहद डाल के ना पिएं। तो ये देखिए, ये अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट डालेंगे। आप चाहे तो शक्कर रहने भी दें, क्योंकि दूध के अंदर अपनी नेचुरल मिठास भी होती है। और देखिए, हमने इसके अंदर खजूर भी डाला है, तो इसमें मिठास नेचुरली आई हुई है पूरी। आप चाहें तो डाल सकते हैं। आई थिंक हल्दी वाला दूध जो है हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। अब हम इसको गार्निश करेंगे। इसमें ये ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। आप चाहें तो दूध में जब आप बॉईल कर रहे हैं तब भी आप डाल सकते हैं, मैंने ये गार्निश के लिए किया है। और ये हमारा हल्दी वाला दूध रेडी है। इसमें जो मैंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, आप चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। टेस्ट के लिए आप कुछ और चीज़ ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं।
जैसे यदि खांसी है, जुकाम ज़्यादा है, जिंजर भी डाल सकते हैं, काली मिर्च ऐड कर सकते हैं। अपने अकॉर्डिंग बनाएं हल्दी वाला दूध, लेकिन सबसे ज़रूरी है उसके अंदर हल्दी ऐड होना। और कोशिश करें कि जो हल्दी है वो नेचुरल हल्दी लें, क्योंकि जो आप चीज़ को नेचुरल यूज़ करते हैं उसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये हमारी हेल्दी रेसिपी थी, हल्दी वाला दूध। और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए जुड़े रहिए सारा ब्लॉग के साथ। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, जिससे कि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सारा ब्लॉग, केयर फॉर योर हेल्थ। राधे राधे।